Hello, dear children. How are you all? I hope that you are safe at your home. And today it is the turn to do an activity with the names of animals and birds with pronouncing the sound of their first letter. Dear children, हम यहाँ पर एनिमल बर्ड की एक एक्टिविटी कर रहे हैं जिसमें कि रूल होगा कि आपको अल्टरनेटिवली एनिमल बर्ड के नाम बोलने हैं। जैसे कि आपने पहले यदि एनिमल का नाम बोला है तो दूसरे नंबर पर बर्ड का नाम बोलेंगे, फिर से एनिमल, फिर बर्ड, फिर एनिमल, फिर बर्ड। यदि पहले बर्ड का नाम बोला है तो फिर आप दूसरे नंबर पर एनिमल का नाम बोलेंगे, फिर से बर्ड, एनिमल, इस तरह से। तो उसके साथ साथ आपको जो फर्स्ट लेटर है उसका भी साउंड बताना है। मैं यहाँ पर आपको एक एग्ज़ाम्पल दे रही हूँ। सबसे पहले एक्टिविटी करते टाइम पर आप बोलेंगे नमस्कार या गुड मॉर्निंग। आप दोनों में से कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश, बट जो नाम हैं वो आपको इंग्लिश में लेने हैं एनिमल और बर्ड्स के। आप अपना इंट्रोडक्शन हिंदी में दे सकते हैं, इंग्लिश में दे सकते हैं। जैसे कि नमस्कार, मेरा नाम राखी दाइमा है, मैं एनिमल बर्ड एक्टिविटी पर प्रेजेंटेशन दे रही हूँ जो इस प्रकार है। या फिर आप इस तरह से बोल सकते हैं, हेलो टू ऑल, माय नेम इज़ राखी एंड आई एम प्रेजेंटिंग द एक्टिविटी ऑन एनिमल्स एंड बर्ड्स। सो डियर चिल्ड्रन, लेट अस स्टार्ट द एक्टिविटी। My name is Rakhi Daima and I am presenting the activity on animal and bird with their first letter sound. Horse, h, hen, h, cow, k, ostrich, o, elephant, a, crow, k। तो इस तरह से करके आपको अल्टरनेट बोलना है। तो आप देख रहे हैं कि मैंने तीन तीन जो नाम है एनिमल्स और बर्ड्स के बोले हैं, तो इसी तरह से आप भी तीन तीन एनिमल, बर्ड्स, बट अल्टरनेटिवली, और उनके साउंड जो है वो आनी चाहिए, जो फर्स्ट लेटर की साउंड है। देखो यहाँ पर बहुत सारे एनिमल्स और बर्ड्स दे रखे हैं। आप भी ऐसे कर सकते हैं, आप अपने सामने कोई पिक्चर लगा सकते हैं और उनको देखकर एक बार एनिमल और एक बार बर्ड का नाम लेंगे, पर साथ में फर्स्ट लेटर का साउंड भी देना है। या फिर आप लिख भी सकते हैं या आप याद भी कर सकते हैं। तीन ऑप्शंस हैं आपके पास में। जैसे कि यहाँ से हम देखकर बोल सकते हैं काउ, क, रूस्टर, र, पिग, प, टर्की, ट, हॉर्स, ह, hen, ह, बुल, ब, डक, ड, इस तरह से। तो आप भी इस तरह से एक एक्टिविटी करके खुद का वीडियो बनाएंगे और व्हाट्सएप पर अपने नाम के साथ में पोस्ट करेंगे। थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय।